गाड़ी चलाते वक्त हम लोग अक्सर हॉर्न बजा के अपना रास्ता बताते हैं, है ना? पर द राइट वे ऑफ स्मार्ट ड्राइविंग कहता है कि हॉर्न नहीं, इंडिकेटर का सही यूज करें। हॉर्न सिर्फ आवाज करता है, लेकिन इंडिकेटर सामने वाले को समझाता है कि आप लेफ्ट जाने वाले हो, राइट जाने वाले हो या आपका गाड़ी आप बंद करने वाले हो। इंडिकेटर्स का यूज करने से दूसरे ड्राइवर्स और पेडेस्ट्रियंस को एक सिग्नल मिल जाता है और उसके कारण एक्सीडेंट्स के चांसेस कम हो जाता है, ट्रैफिक कम होता है और ट्रैफिक स्मूथ चलता है। तो याद रखो, हॉर्न कम और इंडिकेटर ज्यादा। बी अ स्मार्ट एंड सेफ ड्राइवर।